नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार आज बात करूंगा जो कि आईटीबीपी में हेड कांस्टेबल मिनिस्टर की जो वैकेंसी आई थी सन 2022 में, उसका 27 सितंबर को रिटन एग्ज़ाम हो चुका है और आंसर की भी जारी हो चुकी है और सभी बंदों को मालूम भी पड़ गया होगा कि हमारे कितने नंबर बैठ रहे हैं। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि कंप्यूटर टाइपिंग के लिए कितनी कट ऑफ जा सकती है। ये देखिए सन 2017 की कट ऑफ है ऑफिशियल, जो कि उसका रिटन एग्ज़ाम हुआ था सन 2019 में। बड़ा ही सिंपल पेपर आया था और टाइम भी आपको 3 घंटे मिला था और इस बार मिला है आपको सिर्फ 2 घंटे और ऑनलाइन पेपर हुआ है। और जो पिछली बार पेपर हुआ था आपका वो हुआ था ऑफलाइन। और कट ऑफ इसकी कम क्यों जाती है और वैकेंसियों से? देखिए बीएसएफ की 80 प्लस की है और जितनी भी वैकेंसी है उसकी कट ऑफ जाती है 80 प्लस, इसकी कट ऑफ जाती है 80 प्लस से नीचे। तो कारण है इसमें 35% की इंग्लिश, जो कि इंग्लिश हर एक बंदे की सही नहीं है, क्योंकि जो उत्तर भारत के राज्य हैं यूपी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ये जो भी हैं ये इनकी हिंदी तो बढ़िया है पर इंग्लिश ज़्यादातर बंदों की सही नहीं है, तो कट ऑफ इसलिए ही कम जाती है। तो देखिए कट ऑफ अब की बार, पिछली बार थी वैकेंसी 67 और अब की है आपकी 153 प्लस, तो वैकेंसी भी 1.5 गुना है और कट ऑफ भी अब के कम जाएगी, क्योंकि अब की बार जो पेपर था वो पिछली बार से बहुत ही हाई लेवल का था। मतलब पिछली बार जो वैकेंसी पेपर हुआ था उससे हाई लेवल का था। पिछली बार नॉर्मल था, अब के हाई लेवल का था। ना नॉर्मल इसमें मैथ था, पिछली बार नॉर्मल मैथ था। जीके भी अब के टाइट लेवल की पूछी थी। पिछली बार पूछी थी कि राष्ट्रपति कैसे नंबर के हैं, हमारा लोकसभा अध्यक्ष कौन है, ग्रह कौन सा है चमकीला, ये ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे थे, मैं बता रहा हूँ। और अब के थोड़ी जी के हट के पूछी थी। और अंग्रेजी का तो मालूम है, अंग्रेजी जिसकी सही होगी वही नंबर ला सकता है। तो देखिए कट ऑफ हमेशा डिपेंड करती है पेपर के लेवल पर। पेपर का लेवल अगर हाई है तो कट ऑफ लो जाएगी, अगर पेपर का लेवल नॉर्मल है तो कट ऑफ हाई जाएगी। और बीएसएफ में कट ऑफ हाई इसलिए गई थी, उसमें 25 नंबर की हिंदी थी। कट ऑफ हिंदी के कारण हाई चली गई। तो देखिए कट ऑफ जिस बंदे के 60 प्लस हैं वो टाइपिंग की तैयारी शुरू कर दे, क्योंकि आपको मान लेते हैं 1% भी चांस है तो टाइपिंग में ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। टाइपिंग में सबसे ज़्यादा बंदा लिखता है, फेल होता है। तो टाइपिंग की जिस बंदे के 60 नंबर प्लस हैं वो टाइपिंग की तैयारी कर सकते हैं। और जो फीमेल में हैं 45 प्लस 40 प्लस वो टाइपिंग की तैयारी कर सकते हैं, क्योंकि टाइपिंग में ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा, रिजल्ट भी जल्दी ही आ जाएगा। आप कह रहे हो कि रिजल्ट के बाद टाइपिंग की तैयारी करेंगे, तो टाइपिंग 15-20 दिन में नहीं हो पाती, महीने 6-6 महीने में टाइपिंग हो पाती है। इसलिए आप टाइपिंग की तैयारी कर सकते हो। जो ये OBC 84 दिख रही है, ये सब 70 से नीचे जाएंगी टाइपिंग के लिए। तो आप 60 प्लस हैं, आप टाइपिंग की तैयारी कर सकते हो। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।